दोस्तों ये लोग गेम खेलते हैं जिसमें सेम कलर के ग्लास को खींचना होता है। जो भी सेम कलर के ग्लास को खींचता है उसे आईफोन दिया जाता है। अब एलन मस्क भाई ग्लास को खींचते हैं और आईफोन जीत जाते हैं। फिर ये अंकल रस्सी को खींचते हैं लेकिन ये हार जाते हैं। अब ये आंटी रस्सी को खींचती है लेकिन ये भी हार जाती है। लास्ट में इस बच्चे की टर्न होती है। इससे पहले कि आपको पता लगे कि ये आईफोन जीतेगा या नहीं, आप प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों ये बच्चा सेम ग्लास खींच देता है और आईफोन जीत जाता है। क्या आप भी इस गेम को खेल के आईफोन जीतना चाहते हैं? कमेंट करके जरूर बताएं।